नमस्कार दोस्तों, आपका मौसम समाचार पर स्वागत है। बात करते हैं मौसम अपडेट की। जयपुर मौसम केंद्र के मुताबिक 25 और 28 जून को राज्य में मौसम साफ रहेगा। इस दौरान तापमान में 1 से 3 डिग्री सेल्सियस तक का इजाफा हो सकता है। वहीं 27 जून को पूरी राजस्थान के सिरोही, उदयपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, प्रतापपुर और राजस्थान में मौसम का बदलाव देखने को मिलेगा। यहाँ तेज हवा चलने के साथ साथ आसमान बादल छाने और कहीं कहीं भारी बारिश होने की संभावना है। इसी तरह 28 जून को भी सिरोही, उदयपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, बूंदी, बारां, झालावाड़ में मौसम बदलाव देखने को मिलेगा। वहीं राजस्थान में सबसे ज्यादा तापमान की बात करें तो आज जैसलमेर का 42.8 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा। धन्यवाद।